In this video lecture, we will discuss about the Hooke's law and how it is important in IRS spectroscopy. Now let's see what is this Hooke's law. Suppose if we have a mass M that is hung on a spring, और अगर हम इस जो मास है M जो स्प्रिंग से एक लगा हुआ है और इसको अगर हम पुल डाउन करें, इसको हम नीचे की तरफ खींचें by giving some force, but now it will oscillate. And it will undergo a simple harmonic oscillation. तो यहाँ पर ये simple harmonic oscillation पे जाएगा और तो उसका जो displacement होगा अपनी original position से after applying the force F, that will be the displacement will be the x. So we can say that force that is equals to the directly proportion to the that is the displacement. So this force is the restoring force which restore the body to its original position, and that is directly proportional to the displacement of the body. So we can say that force is directly proportional to the displacement, or we can say that force is directly proportional to the or equals to minus kx, where k is the force constant and x is the displacement. अब जब ये सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेशंस हो रहा है इसके अंदर, तो ऑब्वियसली जब ये अपनी साइकिल कंप्लीट कर रहा है तो इट विल शो अ फ्रीक्वेंसी. सो फ्रीक्वेंसी ऑफ द ऑसिलेशन, तो हम ये इसकी फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन को कैलकुलेट कर सकते हैं, एंड दैट कैन बी कैलकुलेटेड बाय दिस फॉर्मूला, एंड दैट इज इक्वल्स टू 1 अपॉन 2 पाई अंडर रूट के अपॉन एम, वेयर के इज द फोर्स कॉन्स्टेंट एंड एम इज द मास ऑफ द बॉडी दैट इज हंग विद दिस स्प्रिंग. Consider this Hooke's law in a molecule. Suppose we have a diatomic molecule. हमारे पास कोई एक diatomic molecule है, and that is vibrating. So we consider the bond like a spring, and these two atoms having the mass m1 and having the mass m2. So again, when these are vibrating, तो यहाँ पर भी एक ऑसिलेशन होगा, तो ऑसिलेशन होगा तो यहाँ पर भी एक ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी होगी, 1 अपॉन 2 पाई अंडर रूट के अपॉन म्यू. एंड व्हाट इज दिस म्यू? म्यू इज दिस रिड्यूस मास. तो ये रिड्यूस मास किससे आया? दैट इज इक्वल्स टू 1 अपॉन म्यू इज इक्वल्स टू 1 अपॉन m1 प्लस 1 अपॉन m2, वेयर m1 इज द मास ऑफ वन एटम एंड m2 इज द मास ऑफ अनदर एटम, और वी कैन राइट दिस एज अ m1 m2 upon m1 plus m2. So reduced mass hamara kya ho gaya? That is m1 plus reduced mass kya ho gaya hamara? m1 m2 upon m1 plus m2. So we can see that the vibration frequency of a molecule that can be calculated by this formula, where mu is the reduced mass and k is the force constant. That is in dynes centimeter inverse. अगर हमें इस vibration frequency को wave number में convert करना हो, तो wave number is the mu bar, that is equals to mu upon c. And if we put this value, तो जो हमारा wave number आएगा, that is 1 upon 2 pi c under root k mu. Where again this mu bar is the wave number, that is in centimeter inverse. C is the velocity of a light and K is the force constant and mu is the reduced mass. So from this formula we can see that stronger bonds vibrate faster. जो strong bond होंगे they will vibrate faster. तो अगर वो strong bond होंगे तो K उनका ज्यादा होगा, that is force constant उनका ज्यादा होगा. अगर K ज्यादा है, because then the vibration frequency or the wave number will be high because it is directly proportional to the wave number. So second, if the atoms are lighter, agar atoms ka weight kam hai, to they will vibrate faster. Means low value of reduced mass and higher the vibration frequency because it is inversely proportional to the wave number or the vibration frequency. To kisi bhi vibration frequency को कैलकुलेट करने के लिए वी रिक्वायर्ड द टू थिंग्स मेन. तो किस पे डिपेंड करेगी फ्रीक्वेंसी ऑफ आईआर एब्जॉर्प्शन? फर्स्ट, दैट इज द फोर्स कांस्टेंट, दैट इज डिपेंड्स अपॉन द स्ट्रेंथ ऑफ बॉन्ड्स. और सेकंड थिंग है, दैट इज द रिड्यूस्ड मास. वो किस पे डिपेंड करेगी? द मास ऑफ एटम्स. अब इन दोनों को
एक सेपरेटली हम एग्जांपल्स में लेके चलते हैं और उसको अंडरस्टैंड करते हैं कि कैसे दोनों फ्रीक्वेंसीज IR absorption की फ्रीक्वेंसीज को वेरी करती हैं। नाउ इन दिस केस वी विल टेक दिस फोर्स कांस्टेंट के। तो हमारे पास यहाँ पर कार्बन कार्बन बॉन्ड है, कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है, कार्बन डबल बॉन्ड है और कार्बन ट्रिपल बॉन्ड है। अगर ये वाइब्रेट कर रही हैं तो यहाँ पर रिड्यूस मास तो सेम होगा क्योंकि दोनों ही एटम कार्बन है। हमें तो यहाँ पर केवल जो देखना है दैट इज द फोर्स कॉन्स्टेंट। सो दिस इज द सिंगल बॉन्ड एंड कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड एंड कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड। तो ऑब्वियसली द बॉन्ड लेंथ एज कंपेयर टू कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड इज मोर एज कंपेयर टू कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड, एंड कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड बॉन्ड लेंथ इज मोर देन दैट ऑफ द कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड। तो सबसे ज्यादा जो छोटी बॉन्ड लेंथ है वो है कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड के अंदर, यानी एल्काइन्स के अंदर जो बॉन्ड लेंथ है दैट इज मिनिमम एज कंपेयर टू द एल्केन्स। तो यहाँ वी कैन कैलकुलेट द फोर्स कॉन्स्टेंट बाय द सेम फॉर्मूला एंड फोर्स कॉन्स्टेंट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शन टू द वेव नंबर। तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड में जो फोर्स कॉन्स्टेंट होगा दैट विल बी के, और यहाँ अगर ये डबल बॉन्ड है तो फोर्स कॉन्स्टेंट जस्ट डबल हो जाना चाहिए दैट इज 2 के, और यहाँ अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो फोर्स कॉन्स्टेंट विल बी 3 के। सो वी कैन सी द वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी और द वेव नंबर ऑफ कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड हैविंग द फोर्स कॉन्स्टेंट के इज अराउंड 1300 to 800, वेयर एज वाइब्रेशन वेव नंबर दैट इज अराउंड 1680 to 1620, एंड इन दिस केस इट इज अराउंड 2140 to 2100। तो यहाँ पर एक और रीजन है कि जब कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है या कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड है तो यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन भी अलग अलग है। तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड में हाइब्रिडाइजेशन इज sp3, इन दिस एल्कीन दैट इज sp2, और इन केस ऑफ एल्काइन्स द हाइब्रिडाइजेशन इज sp। तो जितना हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पर है तो उसके वजह से sp हाइब्रिडाइजेशन में जो ओवरलैपिंग होगी ऑर्बिटल्स की दैट इज मच ग्रेटर एज कंपेयर टू द एल्कीन्स, और एल्कीन्स में ओवरलैपिंग इज मोर एज कंपेयर टू द एल्कीन्स। तो जितना ये पास में ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग जितनी ज्यादा होगी उतना ही जो बॉन्ड लेंथ है दैट इज स्ट्रॉन्गर एज वेल एज द बॉन्ड लेंथ इज लेसर इन लेंथ। तो उसकी वजह से क्या होगा, जो फोर्स कॉन्स्टेंट होगा दैट विल बी हायर। दैट्स वाई द वेव नंबर ऑफ दीज एब्सॉर्प्शंस विल बी डिफर। Now let's see what is the effect of the reduced mass on the vibration frequency, and that is reduced mass is the inversely proportion to the wave number. Suppose we have a ethyl alcohol, और यहाँ ethyl alcohol के अंदर we have a carbon, we have a hydrogen and we have the oxygen. So suppose we are taking the stretching of CH bond or CC bond or कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड। तो हम यहाँ पर एक स्ट्रेचिंग देख रहे हैं बिटवीन कार्बन एंड हाइड्रोजन, कार्बन एंड कार्बन एंड कार्बन एंड ऑक्सीजन, एंड यहाँ पर एक और स्ट्रेचिंग है दैट इज बिटवीन ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन, उसको यहाँ डिस्कस नहीं कर रहे। तो यहाँ पर हमने एक कॉमन कार्बन लिया हुआ है, बाकी दूसरा है हाइड्रोजन, इसमें कार्बन और इसमें ऑक्सीजन। तो वी कैन कैलकुलेट द रिड्यूस मास बाय दिस फॉर्मूला दैट इज m1 इनटू m2 अपॉन m1 प्लस m2। तो कार्बन का तो सेम हो जाएगा, और हमने एक दूसरा एटम लिया है जिसमें एक हाइड्रोजन है, एक कार्बन है और ऑक्सीजन है। तो वी कैन कैलकुलेट द रिड्यूस मास ऑफ CH बॉन्ड, तो दैट विल बी 12 × 1। तो यहाँ हमने एवोगाड्रोस नंबर को स्किप किया है, हमने सीधा इसका एटॉमिक मास लिया है। तो कार्बन इज 12 एंड हाइड्रोजन इज 1, और कार्बन कार्बन स्ट्रेचिंग में इसका रिड्यूस मास हो जाएगा दैट इज 12 × 12 + 12 + 12, और ऐसे ही कार्बन ऑक्सीजन के बीच में हो जाएगा 12 × 16 + 16। तो यहाँ पर जब इसका रिड्यूस मास हम निकालेंगे तो इट इज फाउंड दैट रिड्यूस मास इज ऑफ CH स्ट्रेचिंग इज अराउंड 0.92, वेयर एज स्ट्रेचिंग ऑफ कार्बन कार्बन इज 6 एंड कार्बन ऑक्सीजन इज 6.85 है। यानी जो मास, एटम का मास बढ़ रहा है
तो उसकी वजह से रिड्यूस मास भी बढ़ रहा है. तो वी कैन सी द रिड्यूस मास इज इंक्रीजिंग इन दिस लाइक दिस. सो वी फाउंड द मैक्सिमम रिड्यूस मास इज व्हेन द स्ट्रेचिंग इज बिटवीन द कार्बन एंड ऑक्सीजन. तो इट इज अराउंड 6.85. तो यहाँ पर सबसे ज्यादा रिड्यूस मास हमारे को नजर आ रहा है. तो अगर रिड्यूस मास यहाँ कार्बन ऑक्सीजन के बीच में सबसे ज्यादा होगा, तो ऑब्वियसली इसका जो वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी है या वेव नंबर है वो सबसे मिनिमम होगी, बिकॉज रिड्यूस मास इज इनवर्सली प्रोपोर्शन टू द वेव नंबर और द वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी. तो वी फाउंड दैट वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी इज या वेव नंबर ऑफ सी एच इज मोर देन दैट ऑफ सी कार्बन कार्बन एंड दैट ऑफ द कार्बन एंड ऑक्सीजन. एंड द वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी इज अराउंड और वाइब्रेशन नंबर इज अराउंड 2990 फॉर कार्बन हाइड्रोजन. फॉर कार्बन कार्बन इट इज अराउंड 1300 एंड फॉर कार्बन ऑक्सीजन इट इज अराउंड 1050 सेंटीमीटर इनवर्स. सो दैट इज मिनिमम फॉर कार्बन ऑक्सीजन, बिकॉज इसका जो रिड्यूस मास है दैट इज मैक्सिमम, दैट इज आर कम आउट अराउंड 6.85. तो मिनिमम सबसे कम जो आया था रिड्यूस मास वो आया था कार्बन हाइड्रोजन का, बिकॉज हाइड्रोजन सबसे लाइटर एटम है यहाँ पर. तो उसकी वजह से जो रिड्यूस मास था वो दैट इज वेरी लेस. और अगर रिड्यूस मास कम था तो ऑब्वियसली जो वाइब्रेशन फ्रिक्वेंसी या वेव नंबर होगी दैट विल बी हाई.